हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए नई नई वीडियोस देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, योर हेल्थ डॉक्टर में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको हिचकी के कुछ आयुर्वेदिक उपाय बताने जा रहे हैं। दोस्तों, हिचकी का रोग किसी भी व्यक्ति को तब होता है जब उसके शरीर की तंत्रिकाएं उत्तेजित होकर जरूरत से ज्यादा सिकुड़ जाती हैं। इसलिए हिचकी व्यक्ति को आने लगती है। हिचकी एक आम समस्या है, लेकिन कई बार यह भयानक रूप भी धारण कर लेती है, यानी दिन दिन भर हिचकी आती रहती है और व्यक्ति को इससे तनाव हो जाता है, क्योंकि हिचकी रुकती नहीं। यदि आपकी हिचकी आपको बार बार आ रही है और वह ठीक नहीं हो रही, तो आप कुछ ये प्राकृतिक चिकित्सा से उपचार कर सकते हैं, जिससे आपकी हिचकी ठीक हो जाएगी। जब हिचकी आए तो उस समय 1 गिलास गर्म पानी पीने से यह रोग जल्दी ठीक हो जाता है। इस रोग को ठीक करने के लिए आप पेट की सिकाई तथा पेट पर ठंडे लपेट का प्रयोग करना चाहिए। ऐसा करने से पेट के डायफ्राम पर दबाव कम हो जाता है, जिसके फलस्वरूप हिचकी आना बंद हो जाती है। अगली चीज, हिचकी आने पर लंबी तथा गहरी सांस लेने से हिचकी बंद हो जाती है। अगली चीज है, अपना ध्यान किसी दूसरी चीजों पर केंद्रित करने से हिचकी आना बंद हो जाता है। बर्फ के छोटे छोटे टुकड़े को मुंह में रखकर चूसने से हिचकी आना बंद हो जाता है। आप ये उपाय जरूर आजमाएं। हिचकी आने पर 1 चम्मच चीनी लें या शहद का सेवन करें। इससे भी हिचकी का रोग तुरंत ही ठीक हो जाता है। अगली चीज, 1 गिलास गर्म पानी में 1 चम्मच शहद डालकर उस पानी को पीने से आपकी हिचकी तुरंत ही बंद हो जाएगी। या फिर छोटी इलायची और तुलसी के पत्तों का एक साथ इनको पीसकर पानी में मिलाकर पीने से हिचकी की समस्या में आराम मिलता है। या फिर 2 से 3 लौंग को चबाकर उसके ऊपर से पानी पी लेना चाहिए। ये भी हिचकी को शांत कर देता है दोस्तों। और या फिर आप लंबी लंबी सांसों को थोड़ी थोड़ी देर के लिए रोक लें। दोस्तों, यदि आप अपनी सांस को थोड़ी थोड़ी देर के लिए रोकेंगे तो इससे भी हिचकी आना बंद हो जाता है। हमें उम्मीद है कि आज की जानकारी आपको काफ़ी पसंद आई होगी। यदि आज की जानकारी आपको पसंद आए तो आप इसको अधिक से अधिक लाइक और शेयर करना ना भूलें। और इसी प्रकार की वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि हम इसमें आयुर्वेदिक उपाय और आयुर्वेदिक नुस्खे लेकर आते हैं जो आपके स्वास्थ्य को स्वस्थ रखेंगे। धन्यवाद।